हाय गाइस, मैं हूं मलकित सिंह। और मैं हूँ प्रीतेश जगताप। आज हम यहाँ एक रैंडम प्रैंक बनाएंगे। हे प्रीतेश, ये तू क्या कर रहा है? यार ब्लूटूथ स्पीकर है। कैसे दिखा? क्या है ये? ब्लूटूथ स्पीकर। अच्छा, इससे तू आवाज निकाल के लोगों का प्रैंक करेगा और उनका रिएक्शन देखेगा। चलो चलो। भाई बस कर, कितना करेगा? पेट खराब है भाई। भाई बस कर।